आपने कभी सोचा है कि पुलिस की गाड़ी और एम्बुलेंस दोनों का सायरन की आवाज एक ही जैसा क्यों होता है? तो आज मैं आपको यही बताने वाली हूं, जिसको जानने के बाद आप भी यही कहोगे। अच्छा। देखिए, गाड़ी कोई भी हो कुछ फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है तो उसमें लगा सायरन से, क्योंकि सायरन बजाने का मतलब है इमरजेंसी। इसीलिए आपने देखा होगा कि एम्बुलेंस हमेशा सायरन नहीं बजाती है और पुलिस की गाड़ी भी हमेशा सायरन नहीं बजाती है।